अरे भाई वीडियो को पुरान तक देखना। अरे यार बच्चा गिर गया अंडे पे भाई, देखो यार। अम्मा मम्मी को बुला रही है, अब जाएगी इसकी मम्मी, पता नहीं। और वो यार, और ये सब अंडा उठा लिया भाई बच्चे को। और यार ये क्या है भाई, कमेंट करके बताओ यार, हमको तो पता नहीं है। अरे ये तो खाली है भाई। ओ यार इसमें पानी दे के अच्छा से ये क्या कर रहा है, उबालेगा अंडा हमको जो लग रहा है भाई। ओ यार अब देखो भाई इसको खाएंगे। अरे यार वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो प्लीज़ आप लोग लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अरे यार अंडा खा रही है भाई, देखो भाई कैसे। ओ यार भाई